23 जिले में प्रबल बर्षिब बिजुली घड़घड़ी सहित हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा हेबार संभावना रही। एने आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना मिली। आगामी 24 घंटा मध्य केन्दुझर, बालेश्वर, भद्रक, मयूरभंज, अनुगुल, ढेंकानाल, जाजपुर, कटक, जगतसिंहपुर, खोर्धा, पुरी, नयागढ़, गंजाम, गजपति, रायगड़ा, कंधमाल, कलाहांडी, बलांगीर, नुआपड़ा, नवरंगपुर, कोरापुट एवं मालकानगिरी जिले में घड़घड़ी वर्षा सह 30 रु 40 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबार संभावना रही। पाणीपाग विभाग पक्षरु जारी होईछि येलो वार्निंग। मंगलवार पश्चिम झड़र प्रभाव में वायुमंडल ठंडा रही। ओडिशार उत्तर उपकूल एवं यार संलग्न गांगेय पश्चिमबंग उपरे 1.5 किलोमीटर उच्चतार एक घूर्णिबलय रही। यार प्रभाव में मंगलवार राज्यर विभिन्न स्थान में वर्षा होईछि। आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षरु मिलिथिबा सूचना अनुसार गत 24 घंटे मयूरभंज जिलार जसीपुर में सर्वाधिक 40.4 मिलीमीटर वर्षा एवं भुवनेश्वर में 17.6 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होइथिबा पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना मिली। ब्यूरो रिपोर्ट, धरित्री लाइव। जी चाहता है चलो कुछ ऐसा करेंगे, देश की शान है हम शानदार रहेंगे, शानदार रहेंगे। टीएससी गुरुकुल, गोठपाटଣା, भुवनेश्वर।